चला रहे हैं। अरे मोबाइल होए। नीचे बैठ जाओ दादा। ओ चेक्स This month they are breaking the cover of society where they share the highs and the lows of their 35 year long journey of togetherness. पीछे आना शिव वाले खाली बसा स्टिल स्टिल फोटो लेके थोड़ा काम हो जाओ ना यार यहां तू के खाली के जरा नहीं नहीं पहले फोटो ले चेयर ओके चेयर अरे मंगेश ये पड़े को पड़े हाथ तो हाथ पूरा ना पट्टू कटा पर अरे बड़ा बड़े उसको बोलना यार उधर देखना उधर आ रहे कैन आई नाउ हैव फोटो चिंता स्टील
अरे यार दादा मंगेश खान घर में अपनी बीवी के साथ आदत नहीं है फोटो खिंचवाने की, लेकिन बहुत दिनों बाद आई एम ग्रेटफुल टू नारी हीरा एंड ऑल ऑफ यू एंड स्पेशली सिस्टर। या बट बीवी नीड्स ओनली दिस वन फोटोग्राफ, जितने भी निकालो फोटोग्राफ्स, लेकिन एक फोटोग्राफ सब खत्म कर देगा, बस बस कर दिया, पास कर दिया। सर्टेनली इज नॉट गुड फॉर माय इमेज टू बी हैप्पीली मैरिड, दिस कन्वेज दैट मैं हैप्पीली मैरिड हूं। दिस इज सो लोहार की और सोनार की और एक लोहार की। So how do you manage your time? I know you're a politician, a very busy, accomplished politician. Also very big star of you know, I really got scared. I thought your question was how do I manage otherwise? Actually, it was coming there. How do you manage both families together so very well? No, see, family is family. So far. She's the only wife, and I'm a president. I like the statement, she's the only wife. Anybody married here? There are many married men looking. They're looking married, but they'll not be happily married. Because I've always maintained a man either happy or married. It can't be both. In our case, I seem to be married, and I hope, wish, and pray that my wife is married or happy. I just told Nari Hira that when we met first time, might have been mentioned in the magazine, that we met in the train while I was coming from Patna to Pune to join FTII, and she was coming to Mumbai from after attending a marriage in Patna. And her mother-in-law had scolded her, so she was crying, and I was leaving my home, my mother, my family, first time, so I was crying. Now we are married for 35 years, we have got 3 children, Love Sinha, Kush Sinha and Sonakshi Sinha, but character is the same, she is crying and I am crying, there is no change. She should be happy to be crying, because she is very happy to be here, I am sure that you are very happy to be enjoying you. But sir, tomorrow, I guess, is your 25th anniversary, is it true? Yes. Oh my God. Okay. So, that's what she just confirmed. She has just confirmed me, yeah. It is your 25th anniversary tomorrow, and sir, how 35 years of long journey, be happy. Couldn't be a better anniversary than having people like you over here with this society cover, and that too in the Meghna office. It's a great day, great occasion for us. As far as the anniversary in true sense is concerned, I would say now we leave it to our children to give us a surprise or manage or tomorrow. But so far we haven't got any hint. No, I think even my children have got bored. I didn't have any hint. Is there any plan? Is he taking romantic dinner? I'm told that first casualty after marriage is romance. So anyway, if she wants to take me out anywhere, it's all for her. Since last 1 week, I'm stationed Sara Hangama, Shor Sharaba, Tamam Drama Chodke. I'm here, Buddham Sharanam Gachami, main ki haan baitha hua hoon. In ki charanon mein baitha hua hoon yahaan pe, ek hafte se. Aap jaisa kahengi. Charanon mein thi. Charanon mein. Zyada okay, kam kar hoon. To yahaan baitha hua hoon, jo kahengi karunga. Lekin haan, abhi achha to lagta hai. हाँ, जो सरप्राइज मैं दूंगा इनके लिए रूटीन हो चुका है, अभी जाकर बताता हूँ। पहले मैं ये मेरे राह पे चलती थी और मैं कैन से कैप्टन ऑफ द शिप था और मैं लीड करता था, लेकिन अब जो है टेल वैगिंग द डॉग हो गया है, अब ये आगे है और मैं पीछे, जो बोलती हूँ मैं करता हूँ। Because her priorities have changed. ये होता है marriage के बाद नारी कि after 25 years, 35 years the priorities change हो जाते हैं। अब जहाँ पहले मैं था husband,
शत्रुघ्न सिन्हा, अब वो ख़त्म हो गया, अब शत्रुघ्न सिन्हा प्रायोरिटी नंबर 4 है। फर्स्ट प्रायोरिटी है लव सिन्हा, देन कुश सिन्हा, देन सोनाक्षी सिन्हा, लास्ट बट नॉट लीस्ट और अब तरुणा सिन्हा। ये अब पर प्रायोरिटी नंबर 5। ओके But ma'am, you have to tell me, it's been a long journey, but how does it feel as a woman, you know, because I'm sure that sir is very flamboyant with his nature also. He's managing and juggling in both the arena so well, whether it's politics or you know, acting as a career. How is he as a husband when it comes All back I home? Can say, he's a damn lucky guy to get a wife like years is a long, long time, and I guess it's the generation, you know, like we were thought tolerant, we were thought patient, and every time you hear the mother saying that, ladki ek baar shaadi karke jaati hai, then there is no coming back. Tum jao wahan aur wahi se jao. So that's what we were thought, you know, our parents' thoughts were like that. But I guess with every generation, it changes. Children grow up. They learn according to their generations, but thankfully we have been blessed and very lucky with wonderful children who have actually taken up what we have taught them. Sanskar acche humne dalne ki puri koshish ki, and I'm happy that my children have really done. Yes, I think thoda sa husband ke baare mein. husband knows. Everybody knows. And of course, credit goes to him also for, you know, actually putting down himself. What's in that? Where do you see the chatting continuing, ma'am? I am here opening the entire question and answer session for the media, who's present here with us. Please shoot your questions. हमेशा सिखाया है कि मतलब कि व्हाट इज करेक्ट फॉर आवर फैमिली यू ऑल नो वेयर स्लाइटली यू कैन से मे बी कंजर्वेटिव ओल्ड फैशन बट दैट्स व्हाट ही लाइक इट एंड ही आई गेस ही थिंक्स ही इज आवर फ्रेंड व्हिच ही इज इन अ वे बट आई प्रेफर मेंटेनिंग दैट रिलेशनशिप दैट अ सन एंड अ फादर शुड हैव दैट्स व्हाट आई थिंक अबाउट थैंक यू वेल सर योर कमेंट्स ऑन दिस No, I'm a very friendly father, moderate father, a friendly father who understands, who's been very understanding with the children's demands, desire, you know, their feelings, their understanding. I try my best. Many people won't believe by looking at me. After bachchon ko maine ek ungli bhi nahi uthai yaar. लोग समझते होंगे शायद मैंने बच्चों को खामोश करके पिटाई की होगी कुछ नहीं नेवर एवर ना लव पे ना कुछ पे मम्मी के बारे में नहीं कह सकता मैं अपने बारे में कहता हूँ नेवर एवर ऐसा सो आई ऑल्सो बिलीव इन देयर फ्रीडम बट एट द सेम टाइम दे ऑल्सो अंडरस्टैंड सेल्फ रिस्पेक्ट अपब्रिंगिंग तो अच्छा है बढ़िया Well said, we have more questions. I have a question for the political side. Again, political side, now, on the eve of the anniversary. Okay. So, everybody knows that
पर्टिकुलर योर प्रॉक्सिमिटी टू अडवानी जी हैज कॉस्ट यू अ मिनिस्ट्रियल पावर इन द मोदी गवर्नमेंट? Many people think so. Many people have told me. Many people have told me. Many people think so. But fact remains that today my situation or my understanding with the party is no no demand, no command, no complaints and no expectations. I'm in politics. I'm taking politics not as a profession. I've entered into politics taking it as mission. I could be part of the society, a group who could influence the society or who can put the society in the right track with positive and constructive attitude, could bring the smile on the faces of the people. This is my mission is. As far as Mr. Advani is concerned, he has been my friend, philosopher, guide, guru and ultimate leader. They talk about the friction, but I think Mr. Advani is a very matured person. He is perhaps the last Mughal, the real statesman that India has today. And he is much above all these things. And since I follow him, I also try to put myself on much above all these things. So, if the ministry has not been given to me, or for some reason, I hope it's not out of punishment, or out of some, because I have not done, I don't deserve any kind of punishment. Since I have not done, I still remain one of the few well-behaved, a man of integrity, commitment, and impeccable image in politics. So, if not got, then there is no complaint, no complaint, and much above all these things. But as far as Advani ji is concerned, he is a statesman, and it does not matter to him at all. And of course, as far as I have seen, experienced, there is no wrinkle, no complaint, no shikan, no chair of Advani. It's quite comfortable, though we do feel bad sometimes. Sir, because a lot of first-time member of parliament this time, I managed to become minister and grab an important portfolio. So, I would such a senior member of the party, Janata Party. I would say that I take it as the prerogative of the prime minister. Kisko banate hain, kisko nahi banate hain, uska hai. But haan. जिसको बनाते हैं, जिसको लगता है जो डिज़र्व करता है उसको नहीं बनाते हैं, तो फिर उससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन में नहीं हो सकती है आपके किसी ऐसी क्राइसिस की घड़ी में या किसी ऐसे कैच 22 सिचुएशन की घड़ी में कि वो आकर फिर आपको ये शील्ड दे या सपोर्ट करे, फिर उससे एक्सपेक्टेशन नहीं होनी चाहिए. हालाँकि हम लोग कर जाते हैं कि हमारी अपनी प्रॉब्लम है. मैं कई बार देखता हूँ मोबोक्रेसी ओवर डेमोक्रेसी. कई बार मैं देखता हूँ कि पिक्चरें जो सेंसर बोर्ड से पास हो जाती हैं, कई बार नेशनल अवार्ड विनिंग फिल्म्स भी होती हैं, उसके बावजूद भी उसके चलाने पे या उसके लगने पे बहुत लोगों को आपत्ति होती है, तकलीफ होती है, और फिर मॉब फ्यूरी सब सामने लेकर आते हैं, जिसे हम कहते हैं मोबोक्रेसी ऑफ ओवर डेमोक्रेसी, जब आपके सेंसर बोर्ड से पास हो चुकी. और कई फिल्मों का जो आपने जिक्र किया, जहाँ तक मेरा अपना ख्याल है, जो हमने सुनी है, जो मेरी जानकारी है, बजरंगी भाईजान बिसाइज बींग ए रियल कमर्शियल फिल्म, वेरी गुड फिल्म, इज अ वेरी हेल्दी फिल्म, इज आई वुड से इज द मोस्ट सेकुलर फिल्म आई हैव बीन टोल्ड इन रिसेंट टाइम्स. सेकुलर फिल्म इट यूनाइट द सोसाइटी. हमने बहुत तारीफ सुनी है बजरंगी भाईजान की. इसलिए माई हम्बल सबमिशन और रिक्वेस्ट वुड बी कि अभी पिक्चर देखने के पहले ही इस तरह का रिएक्शन ना हो तो अच्छा. किसने देखी? अभी हमने ही नहीं देखी है. आपने कहा कि सलमान खान और हम लोग बहुत अच्छे और हैं भी बहुत अच्छे फैमिली फ्रेंड्स हैं, जो हमने ही नहीं देखी है अभी तक. तो दूर दूर बैठ कर लोग बोल रहे हैं कि हम देख रहे हैं, हमने ये पिक्चर नहीं होनी चाहिए. जहाँ तक श्लोक गलत बोलने का सवाल है, मैं नहीं जानता किसने देखा और किसने नहीं देखा. यहाँ तो कई फिल्मों में देख रहा हूँ कि शिवा के मुँह से और भगवान के मुँह से गंदी गंदी भाषा का प्रयोग करना दिखा रहे हैं, वो चल रहा है. और जहाँ तक श्लोक का सवाल है, मैं तमाम लोगों से कहना चाहूँगा, हमारे कई पंडित जी जो लोग पूजा कराते हैं,
चाहे हो सकता है कई इमाम साहब भी चाहे वो लोग भी करते होंगे जो उनके एक्सपर्ट बता पाएंगे, हम नहीं बता सकते हैं कि मुझे उर्दू और फारसी वैसे नहीं आती, फारसी तो खैर बिल्कुल नहीं आती, लेकिन संस्कृत में हमने देखा है बहुत सारे ऐसे लोग हैं, चूँकि मैं मेरी थोड़ी डिक्शन प्रोनाउंसिएशन ठीक है तो मैं देखता हूँ कई बार लोग गलत उच्चारण करते हैं, गलत प्रोनाउंस करते हैं, इसका मन ये तो नहीं कि वो आदमी गलत है, वो लोग अच्छे लोग हैं, ठीक है, कहीं के बंदिश होती है, कोई बंगाल से होता है, कोई पंजाब से होता है, वहाँ का एक्सेंट आ जाता है, वहाँ ये हो जाता है। इसलिए मैं सबसे बड़ी बात यही कहूँगा कि अपील करता हूँ उन लोगों से कि गिव अस ए फेयर चांस, पहले पिक्चर को देखो तो सही, अगर ऐसा होता तो उसको सेंसर बोर्ड पास नहीं करती, आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बॉडी ने पास किया उसको, तो उसको देखो उसके बाद ही ऐसा कुछ बोलें तो ज़्यादा अच्छा। सर एक सवाल है कि पॉलिटिक्स और फिल्मों का नाता जो है बहुत पुराना है, ऐसी एक ग्रिम सिचुएशन बिहार में आ गई है जहाँ पे नीतीश और लालू प्रसाद यादव जो बीजेपी के सामने दीवार बनके खड़े, कैसे देखते हैं आप इस पूरी सिचुएशन को? सर नहीं, मैं देखता हूँ बड़ा ये हेल्दी है, वाई नॉट, ये एक हमें चैलेंज समझ के लेना चाहिए, और लोकतंत्र में डेमोक्रेसी में सबको चुनाव लड़ने का और सबको सामने आने का, सबको अपने अलायंस पार्टनर को लेने का अधिकार है। अगर उन्होंने किया, दे आर ट्राइड टेस्टेड पीपल, नीतीश कुमार, लालू यादव जी और अभी उनके साथ और भी कुछ लोग मिल गए हैं कांग्रेस में मिल गए, उसी तरह हमारे बीजेपी में भी बहुत अच्छे आदमी हैं, रामविलास पासवान जी वो भी साथ हैं हमारे, कुशवाहा हैं वो भी साथ में हैं, अच्छे अच्छे लोग हैं। लेकिन अब इस घड़ी में चूँकि बिहार बाकी स्टेट से ज़्यादा कास्ट रिडन है, मालूम है आपको, तो मुझे पता हो कास्ट रिडन है, तो वहाँ पे उन लोगों का मिलना, कुछ कास्ट फैक्टर का सामने लेकर आ जाना, ये एक तरफ चौंकाता तो ज़रूर है, बट इसको हम लोग चैलेंज समझ कर ले सकते हैं, अपने हाउस को ऑर्डर में लाते हुए, अपने ग्रुप को मजबूत करते हुए, डिसिप्लिन के साथ और अपने एजेंडा, अपनी विचारधारा को सामने लेकर आते हुए अभी भी हम लोग बहुत कुछ कर सकते हैं। हालांकि मैं जानता हूँ टाइम इज़ रनिंग आउट, लेकिन अभी भी मुश्किल हो सकता है, कुछ लोगों की नज़रों में मुश्किल दिख सकता है, पर नामुमकिन नहीं है, वी कैन स्टिल मेक इट, और हम होंगे कामयाब, ये हम पंक्तियों को चरितार्थ कर सकते हैं। सर इसी का एडिशन क्वेश्चन है, जिस तरह से देखा जाए कि बिहार में मुख्यमंत्री के दावेदार के रूप में कई लोग सामने आ रहे हैं, कई लोग कह रहे हैं कि मैं मुख्यमंत्री बनूं, मैं नहीं हूं, आपको यदि आपने कहा कि मिशन आपको राजनीति है, आपके जरिए अगर आपको दिया जाए तो आप समझेंगे या सीधे आप कहेंगे मैं केंद्र? अरे मेरे पास ना शक्ल है ना अकल है, मुझे कौन बनाया कि मुख्यमंत्री, मुझे ना अपनी ना मेरी इच्छा है और ना ही मेरी अपेक्षा है मुख्यमंत्री बनने की इन लोगों से। मैं ये चाहता हूँ कि जो भी सामने आए वो बिहार को राइट डायरेक्शन में डाले, बिहार को आगे बढ़ाए, उसका इकोनॉमिक ग्रोथ हो, वहाँ के यूथ आज इतना अच्छा कर रहे हैं कि जितने हिंदुस्तान में सर्विसेज IPS हो IAS हो, अभी आपने देखा टॉपर 5th नंबर हमारे बिहार का ही था, प्लस हाँ, और मैक्सिमम लड़के जो हैं बिहार से ही आते, लड़के लड़कियाँ बहुत आते हैं, बहुत अच्छा, दे आर डूइंग सो वेल, लेकिन उसके बावजूद हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर का, हमारे हेल्थ सेक्टर का, हमारे एजुकेशन सेक्टर का, इसमें बहुत गिरावट आई है, मिलावट आई है, हमें ठीक करना, मैं चाहता कोई भी आए, मेरे अंदर कोई ऐसी इच्छा नहीं, अपेक्षा नहीं है बिहार के मुख्यमंत्री बनने का, मैं ढंग का संतरी बन जाऊँ तो ही मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, अगर मैं अपनी, लेकिन हाँ, अगर पार्टी किसी काबिल समझती है और बिहार के लोग समझते हैं कि मैं उनके कुछ काम आ सकता हूँ, उनके ग्रोथ के लिए, उनके डेवलपमेंट के लिए, उनको उनके इकोनॉमिक प्रोग्रेस के लिए मैं ज़रा भी काम आ सकता हूँ, तो मैं यथाशक्ति यथाभक्ति अपना योगदान देने पर तैयार हूँ, निस्वार्थ भाव से, बगैर किसी एम्बिशन के, मैं इसके लिए कह सकता हूँ कि मैं साथ हूँ, सामने हूँ, लेकिन मेरे मुख्यमंत्री बनने की का ना इरादा है ना दावा है, मैं रेस में दूर दूर तक नहीं हूँ, ना रहना चाहता हूँ, ना ही मेरी इच्छा है और ना ही अपेक्षा है, लेकिन जो बने वो अच्छे बने, सर्वसहमति से बने, सेंट्रल और स्टेट लीडरशिप की मर्जी से बने, और उनके ऊपर वो जिम्मेदारी है जिसके वो काबिल हों और जिसके हकदार हों। ये सवाल आप दोनों से है, वन क्वालिटीज जो एक दूसरे की आप लोगों को बहुत ज्यादा पसंद है, एज यू गाइस आर कंपीटिंग 35 देखिए, मेरे अंदर क्या पसंद है तो यही बता सकती हैं, लेकिन मैं इनका बता सकता हूँ 3-4 चीज़ें जो आउट ऑफ द वर्ल्ड है मेरे लिए, और शायद वही बेस रहा है मैरिज को इतने साल तक इतने मजबूती के साथ चलाते हुए, उतार चढ़ाव के बावजूद,
और वो है इनका फैमिली के लिए कमिटमेंट, इनकी फैमिली के लिए लॉयलिटी, इनका लव एंड अफेक्शन के साथ साथ जो सेवा भावना है वो भी विदाउट एनी कंडीशन। आज अगर हमारे बच्चे भी कहीं कोई क्लब में नहीं और किटी पार्टी में नहीं और कहीं अगर ड्रिंक्स नहीं और जिम कल्चर में हैं और ना स्मोकिंग है नहीं, ये ऐसा नहीं कि जो करते हैं उनको बुरा मान रहा हूँ, ठीक है वो किसी कमज़ोरी के शिकार होंगे वो लोग, पर ये नहीं है। तो मैं समझता हूँ उसमें सबसे बड़ा हाथ जो है वो मदर का है। तो ये क्वालिटीज़ मेरी इनकी, इसलिए मैं लाभ झेलता रहा तो झेलता नहीं कि इनके सद के सब चुप हो जाता हूँ। उतार चढ़ाव चलते हैं, मैं एक्चुअली बता देता हूँ, उतार चढ़ाव के नाम पे दो बार मैं पकड़ा गया था और एक बार उन्होंने कहा कि बस हो गया, इनफ इज इनफ, अभी आप पकड़े गए हैं, कुछ आप लोगों ने स्टार्ट अपने नारी हीरा के मैगजीन में कुछ हमारा नाम रख दिया, बेडरूम आईज एंड कॉकटेल आईज एंड शॉट गन एंड लेडी किलर, ये सब नाम यहीं से आए थे, मेघना हाउस से आए थे। चार नाम जो हैं कॉकटेल आईज, बेडरूम आईज, लेडी किलर और शॉट गन, ये चारों के चारों मेघना कंपनी से नारी हीरा के आशीर्वाद से आई है। उसमें दो बार पकड़ा गया, एक बार वाइफ ने माइल्ड वार्निंग दी, कहा कि देखो गड़बड़ कर रही है आपने, इनफ इज इनफ, आज के बाद इधर बी गुड और बी केयरफुल, आई हैव ऑलवेज प्रेफर टू बी केयरफुल। उसके बाद एक बार और पकड़ लिया रेड हैंडेड, उन्होंने कहा आप शर्म आनी चाहिए, बच्चे हैं छोटे छोटे और आप ये, और चूंकि टेली कैमरा चल रहा है इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ रेड हैंडेड का मतलब क्या, पर रेड हैंडेड में पकड़ा गया और पकड़ा गया। और मेरी वाइफ ने कहा कि देखिए बहुत हो गया, बच्चे छोटे छोटे लवकुश हैं, सोनाक्षी हैं, और अब अगर आज के बाद मुझे किसी और लड़की के बारे में पता चला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो दिन है और आज का दिन मैंने पता चलने ही नहीं दिया। इसे कहते हैं डेडिकेटेड हस्बैंड, हस्बैंड हो तो ऐसा। अब इनसे पूछिए, इनसे संजना मैं एक चीज बता दूं, थोड़े दिन पहले पिछले वर्ष शादी नहीं कर रहा था कमिटमेंट के बावजूद, तो मैंने कहा था यू आर टू गुड फॉर मी, तो सबसे कहती थी मेरे फैमिली मेंबर से कि बताइए कोई टू गुड है उसलिए छोड़ रहा है ना अभी, लेकिन लास्ट 35th ईयर में कह रही है कि ना आई एम रियली कन्विंस आई एम टू गुड फॉर यू। कैप्शन इट कैन बी कैप्शन ब्यूटी एंड द बीस्ट, ओह सॉरी ब्यूटी एंड द बीस्ट। Journey of give and take, where you have to walk together, hand in hand. There are some times when you want to leave the hand, but cannot do it. Yeah. So
Definitely, we have made a lovely journey. We've traveled a lovely journey all these 35 years, and I hope there will be more of them. And with everybody's best wishes. Yeah. But ma'am, who is one? I know I'm going to come back to you all for the questions. But who is the boss of the house, of Sinha House? Who rules Sinha House? Like how he says that I'm not ruling. This is what my father was saying. I'm not ruling. Nobody will believe that. No one will believe that. He is the boss and he'll always remain the boss. And I have got the permission of the wife to say yes. So. आप दूसरों से सवाल है मेरा सोनाक्षी जिस तरह से फिल्में कर रही हैं रोल कर में उनकी हर दूसरी तीसरी फिल्म होती है साल की आप किस तरह देखते हैं सोनाक्षी की जर्नी फिल्म नंबर वन दबंग से लेकर अब तक अब रियलिटी शो भी जज कर रही है हाउ डू यू सी सोनाक्षी की जर्नी She has the good wishes of everybody around her. And the best part is that she stuck to her originality. She did not let herself go with wearing skimpy clothes and exposing herself. And in fact, I must tell you something. Yesterday, she was watching a song with me, some movie song. And it was a song. And the director had put in some, people who were like, Letching, they show it in the movie that they let. The minute the song got over, she went aside and she took the director aside and told him that I would want you to remove those men letching at me in that scene. So that is her consciousness about being in the films. She hasn't let herself go for anything. She has been offered a lot of movies in which she had to wear clothes which were not really going with the kind of background that she was brought up in, and she doesn't feel comfortable doing that. So I'm very happy that she's been able to maintain that and yet be in the top rank of the girls who are working in the industry. Wow, very nice. Shatrughan, Sinha sir, jaisa ki hum sabhi jante hain ki aap Bollywood industry ke bahut hi lambe time se part rahe hain, superstar hain aap Bollywood industry ke. Lekin aaj ke unke jo actor aate hain, hum dekhte hain ki unki shaadi to hoti hai, lekin jaldi सुनाई देता है कि उनका डिवोर्स हो गया लेकिन शादी होने के बाद वो किसी और के साथ में कनेक्ट होते हैं तो आप एज एन एक्टर क्या कुछ कहना चाहेंगे उन लोगों के बारे में नहीं मैं अभी एक तो मामला इट वेरीज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन और मैं उनको सबक देने वाला कौन होता हूँ लेकिन मैं ज़रूर कहता हूँ और जानता हूँ और मानता हूँ कि अगर आप शादी ना करें और अगर करते हैं आप तो मैरिज इज़ एन इंस्टीट्यूशन उसको निभाना चाहिए उसको संभालना चाहिए ठीक है तमाशा है आप जितना खेल कूद कर लिए बाद में भी करते हैं तो सीट उठ के पकड़े ना जाएं लेकिन ना करें तो सबसे बेहतर है और शादी को संभालें बिकॉज अब शादी का मतलब सिर्फ अब पति पत्नी ही नहीं होता है ना शादी का मतलब कि आपके बच्चे भी हैं परिवार भी हैं उनके दोस्त लोग हैं उनके चाहने वाले सबके लिए बहुत मुसीबत बहुत बड़ा स्कार पैदा हो जाता है इसलिए मैं खुद हमारे सुचित्रा आई थी तो उन्होंने कहा कि कुछ लोग हैं जिनका भी ब्रेकअप हो रहा है ये वो गॉड ब्लेस देम लेकिन ना होता तो बहुत अच्छा था ये करके सो ऐसा नहीं कहूँगा कि वो गलत हो रहा हो सकता कभी लड़की की साइड से गलती हो चाहे कभी लड़के के साइड से गलती हो कहीं से वो तो कोशिश ज़रूर करनी चाहिए जैसे कहते हैं सर्जरी इज़ ऑलवेज द लास्ट ऑप्शन तो लास्ट ऑप्शन जो सर्जरी है इसलिए सर्जरी के पहले पूरी कोशिश करनी चाहिए कि जितनी काउंसलिंग हो एजुकेट करके एक दूसरे मिल के रहें ऐसा नहीं कि ऐसा नहीं हुआ है फिल्मों में बहुत हुआ है बहुत सारे लोग जो हैं ज़िंदगी भर का साथ निभाते रहे हैं अभी आपने देखा है अभी हमारे सीनियर प्राण जी का ही देखा आपने कि अभी देखा आपने कुछ नहीं पहले था तो मैं समझता हूँ कि मैरिज इज़ एन इंस्टीट्यूशन मैंने कहा कि मैरिज इज़ फॉर की और सर्टेनली नॉट फॉर की एक सवाल आप लोगों से हमेशा पूछा गया सोनाक्षी की शादी का हाल ही में शाहिद ने अरेंज मैरिज की थी और सलमान ने भी इच्छा जताई थी कि वो अरेंज मैरिज करेंगे सोनाक्षी की क्या लव मैरिज होगी अरेंज मैरिज होगी ये हम अभी कैसे जब हमारे बच्चे एडल्ट हैं तो ये हमारी कोशिश तो ज़रूर होगी कि वो जैसे भी शादी करें वो खुश रहें और उनका अच्छा खासा परिवार चले खुशहाली के साथ हमारी कोशिश होगी लेकिन अब ये है कि कल क्या होगा कल वो हमारी मर्ज़ी से करें हमें लगता तो है कि हमारी मर्ज़ी से होगी जैसे हमसे बहुत लोग पहले सोनाक्षी वाले पूछते थे कि आपने शत्रुघ्न सिन्हा और आपने कैसे अपने बेटी को अलाउ कर दिया फिल्मों में हमने कहा क्यों
बेटी और बेटे में क्या फ़र्क है, जब मैं बेटों को कर सकता हूँ तो बेटी को क्यों नहीं कर सकता हूँ, बेटियाँ किस मामले में बेटों से कम, मैं तो कहता हूँ हर मामले में बेटियाँ बेटों से ज़्यादा है, और इवन पॉलिटिक्स में भी आजकल देख रहा हूँ कि हर मामले में औरतें जो हैं वो पुरुषों से कुछ ज़्यादा ही निकल रही हैं। देखिए सामने बैठे हैं, इनसे पूछे आना चाहेंगे नहीं आना चाहेंगे हम तो, बट किसी के ऊपर थोपना नहीं चाहिए, अगर उनका अपना एटीट्यूड हो, अपनी कैपेसिटी हो, अपने अगर क्वालिफाइड एनफ फील कर रहे हो, तो आने में हम उस राह को मजबूत करने की कोशिश जरूर करें। हो सकता है कल इन का भी इंटरेस्ट हो रहा है, देखते हैं साथ साथ इनका भी है, कुश का भी है, सोनाक्षी का तो कोई इंटरेस्ट नहीं दिख रहा है, वो इन लोग का दिख रहा है, अगर दिख रहा है तो लोग रियाज करेंगे, अभ्यास करेंगे, आने की ख्वाहिश पैदा करेंगे, दिल से सामने लेकर आएंगे, तो हमसे जो मदद होगा हम परिवार पेरेंट्स के नाते जरूर करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। सर कुछ दिनों पहले आपकी कंटेम्पररी एक्ट्रेस हेमा मालिनी जी का कार एक्सीडेंट हुआ था जिसमें एक बच्चे की डेथ भी हो गई थी, तो आज हेमा मालिनी जी ने ट्वीट करते हुए कहा कि यदि वो बच्ची के पिता ट्रैफिक रूल्स फॉलो करते तो आज उनकी बेटी जिंदा होती, तो आपके आपका क्या ओपिनियन है इस बारे में, उन्होंने जो ये ट्वीट किया उस पर? मैं इसको दो पार्ट में कर देता हूँ। एक पहली बात तो ये कि हेमा मालिनी बहुत अच्छी, बहुत बढ़िया व्यक्तित्व की मालकिन है, वो बहुत काइंड है, शी इज़ ए वेरी गुड सोल, बहुत बढ़िया औरत हैं, वो बहुत दयालु हैं, बहुत बड़ी सेलिब्रिटी हैं, उनके साथ जो एक्सीडेंट हुआ, जिस हादसे का वो शिकार हुई, वो भी हुई, उसमें कई जगह बात चलने लगी कि सो देखिए छोड़ के चली गई और बच्चों को ले आना चाहिए उसी गाड़ी में, बाकी लोगों को ले आना चाहिए था। पहले इस पर मैं कहना चाहूँगा कि ये ठीक नहीं है। अब आप जानते हैं कि एक्सीडेंट के बाद कई बार खुद खून निकल रहा है, खुद उनकी सर्जरी हुई, आदमी डेज्ड हो जाता है, ट्रॉमेटिक हो जाता है, उस समय उसको कुछ सूझता नहीं है। जो आदमी का मजे अगर उनसे पूछा जाए कि जो डॉक्टर था कि फिजियोथेरेपिस्ट था जो साथ लेके गया, शायद उनको उसका नाम भी नहीं याद होगा। जो आदमी तो गार्ड चलिए यहाँ से निकलिए इससे पहले भीड़ बढ़ जाए, इससे पहले कुछ हो जाए, उन्हें ये भी नहीं पता था, हमने जब बात की उस गाड़ी में और कौन कौन थे उस वक्त, क्या पता चलेगा, हॉस्पिटल चले, तो ये बात मुझे सही नहीं दिखता है। दूसरी बात जो उन्होंने ट्वीट किया है, उस ट्वीट का भी दो भाग है। उन्होंने कहा कि ट्रैफिक रूल इसलिए कि जब लोगों ने उनको बताया है कि उनको जो लोगों ने बताया, जो उनकी जानकारी के हिसाब से वो उधर से जिधर से आ रहे थे नहीं आना चाहिए था उनको, तो इसलिए उन्होंने कहा, एक दरअसल उसके फादर के साथ साथ इन्होंने दुनिया को एक संदेश देने की कोशिश की है। हेमा मालिनी हम लोग साथ भी कहीं साथ जाते थे तो कहती थी जो हम करते हैं, और कहती थी वो सीट बेल्ट बांध लो, तो सीट बेल्ट हमने हम तो बांधते ही थे, फिर भी कहा हाँ बांध लिए सीट बेल्ट, तो उस मामले में बड़ी कंसर्न लेडी है, बहुत अच्छी लेडी है वो। उन्होंने उसके फादर ने अगर ट्रैफिक रूल जो कहा गया ट्रैफिक रूल लगता है शायद टूटा वहाँ पर, तो उन्होंने फादर के साथ साथ एक दुनिया को और यंगर जनरेशन को संदेश दिया है कि रूल्स को फॉलो करो, अगर ऐसे करोगे तो कुछ लोगों की जान बच सकती है और ऐसे हादसा से बच सकती है, ये मतलब। Can I have just two more questions and then A small question about Lalit Modi. What is your opinion about this whole controversy which is making headlines? Will you be supported by BJP? नहीं नहीं देखो, this is not the right time to talk about that. ये मामला बहुत पेचीदा हो गया है, यानी मामला काफ़ी आगे बढ़ गया, और सर्टनली हमारे पीपल आर स्पोक्समैन एंड साथ ही साथ पार्टी के लीडरशिप, टॉप लीडरशिप ने इसको हैंडल करने की बहुत कोशिश कर रहे हैं अभी करके, हम सबको भी एक वॉइस से बात करनी चाहिए, एक वॉइस में बात करनी चाहिए, ऐसी बात कुछ अभी नहीं करनी चाहिए कि हम अगर अब यहाँ कुछ कह लूँ और ये सब जो है कभी शाम के बाद से नई बात कि शत्रुघ्न सिन्हा नारी हिरा के बैठ के शॉटगन टाइटल लेके शॉटगन की तरफ प्रहार करेंगे, ये भी नहीं होना चाहिए। इसलिए इस पे हम फिर बात करेंगे, बात तो जरूर करेंगे लेकिन फिर कभी आज जैसे कहा कि 35th एनिवर्सरी ईव है, हम थोड़ा लाइट रखेंगे। हां, इवन अ लिटिल I'm very nervous. Oh my God. I'm very nervous. Thank you. Thank you. Because you're going to visit When Murugadas said, very nice gentleman, when he had come to meet me, so when I entered the room, or the drawing room,
आई थॉट मुर्गदास बहुत सीनियर आदमी, बहुत बुजुर्ग आदमी, हमका इनमें कौन मुर्गदास इनमें से आम तो मुर्गदास इतना सीधा शरीफ आदमी, नाइस जेंटलमैन एंड हमका देखो मुर्गदास आई थॉट यू आर अ वेरी नो एल्डरली पर्सन, तो बहुत बुटकू सा निकला, हीरो निकला, छोटा सा निकला, बढ़िया आदमी निकला. सो आई मेट हिम, ही इज अ वेरी वेरी अनअज्यूमिंग पर्सनालिटी एंड वेरी शार्प, इज वेरी गुड. सो डेफिनेटली ऑफकोर्स आई एम डूइंग दिस फिल्म मेनली बिकॉज ऑफ सोनाक्षी एंड मुर्गदास. अब हमारे पास उतना कहाँ टाइम है, आई हैव ऑलरेडी डन मोर देन 250 फिल्म. सो अभी एंड पोलिटिकली आई एम सो बिजी, आई ट्रेवल सो मच, बट बिकॉज इट वॉज द डिजायर ऑफ मुर्गदास if I could do, and demand and command of my daughter, the apple of my eye, Sonakshi Sinha. Unka agrah Murugadas ka aur Sonakshi ka aadesh mere liye adhyadesh ban gaya, aur isliye main kar raha hoon. What is your stand on the FBI controversy? देखो बहुत लोगों की ऐसी ख्वाहिश है, ऐसी बात नहीं कि ख्वाहिश नहीं है. पहले भी उन्होंने कोशिश की थी हमें गवर्नमेंट ने भी कहा था जाने के लिए, लेकिन अगर आपको याद होगा तो एक बार मैं फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ऑफ यूपी का आई वो द चेयरपर्सन, चेयरमैन था, विच हैड ए कैबिनेट रैंक पोस्ट. मेरे बाद में जया बच्चन बनी थी, याद है आपको, तो जया बच्चन के पहले सबसे पहले मैं हेड कर रहा था और वो बड़ा सक्सेसफुल स्टिंट था हमारा. उसके बाद लोगों ने कहा कि हाँ कीजिए, फिर कुछ लोगों ने सजेस्ट किया फिर गवर्नमेंट के लोग कि आपके लिए प्रोटोकॉल में ठीक नहीं बैठेगा, बिकॉज कैबिनेट रैंक और उसके बाद यहाँ भी मिनिस्ट्री की बात चल रही थी वो. उसके बाद कहा कि अगर दिन आप जाओगे फिर वहाँ जॉइंट सेक्रेटरी को एड्रेस करोगे आपके प्रोटोकॉल में नहीं होगा. कुछ लोगों ने कहा, कुछ सीनियर लीडर्स ने भी कहा, तो ऑन गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स ने भी कहा, तो मैंने कहा ठीक है. दिन उससे विनोद खन्ना गए थे एक बार वहाँ पर, अभी भी कुछ लोग चाहते हैं, लेकिन मेरा अपना मैम स्टडी में मैटर जैसे कि आपने अभी तो कुछ कहा नहीं एफ टी आई पे, हमने कहा सही बात तो ये है कि नीदर आई हैव बीन अप्रोच्ड बाय द स्टूडेंट्स नॉर आई हैव बीन ऑथराइज बाय द गवर्नमेंट. ना मुझे स्टूडेंट ने अप्रोच किया है ना गवर्नमेंट ने ऑथराइज किया है, तो इस मामले पे अभी मैं कैसे बोलूँ. अभी मैं स्टडी कर रहा हूँ, आई वेंट आई मेट द डायरेक्टर, आई कॉल्ड सम अदर पीपल ऑल्सो कि कल नीड भी अगर बोलना पड़ा मुझे तो किस फ्रेमवर्क में क्या बोलूँगा उसकी तैयारी कर रहा हूँ. हमें बच्चों से अपने इंस्टीट्यूट से बहुत लगाव है. आई फील वेरी प्राउड ऑफ द फैक्ट दैट आई हैव बीन अलुमनाई ऑफ एफ टी आई आई एंड आई एम वन ऑफ द सो कॉल्ड प्राइड्स ऑफ द इंस्टीट्यूट. जो शुरू में जो सबसे ज़्यादा नाम आया है उसमें आया, तो वो लोग कह भी रहे हैं कि शत्रुघ्न सिन्हा जी भले इंटरिम आ जाएँ यहाँ पर और इंटरिम आके अगर ज्वाइन कर लें, जब तक सेलेक्ट कमेटी सर्च कमेटी और लोग को ढूंढे तब तक शत्रुघ्न सिन्हा अगर बन जाए. हमने कहा शत्रुघ्न सिन्हा बन जाए, सुभाष घई बन जाए, जो बन जाए, लेकिन उसके पहले स्मूथ सेलिंग होनी चाहिए. ये जो सिचुएशन है इसको थोड़ा ठीक करना होगा कि अभी देखिए आपने ऑलरेडी किसी को अपॉइंटमेंट लेटर दे दिया है गजेंद्र चौहान को, जो भी है उसके पहले बात नहीं हुई थी. लड़के अभी तक स्ट्राइक पे हैं, दे आर वेरी नाइस चिल्ड्रन, नाइस बॉयज एंड दे आर वेरी दे आर इंटेलेक्चुअल्स, वो लोग बैठे हुए हैं अभी, ठीक है. मामला काफ़ी मैसी हो रहा है, तो इसलिए हमका जब तक इसको एक स्मूथ रास्ता नहीं मिलता है तो उसका क्या होगा जिसको आपने अपॉइंटमेंट लेटर दिया है. किसी ने कहा अगर वो स्ट्राइक वो अगर रिज़ाइन कर दे तो खुद, हमने कहा कर दे खुद, आप कह रहे हो ना वो करें तो बात कुछ बनती है. आई एम देयर, अगर मेरे ज़रिए जैसा मैंने कहा था बिहार के कॉन्टेक्स्ट में, अगर मेरे ज़रिए एफ टी आई का एफ टी आई के चिल्ड्रन का अगर ब्राइट फ्यूचर के मामले में या एफ टी आई आई को और ग्लोरी देने के मामले में अगर मैं कुछ कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ तो आई एम एन एफटीआई लॉयलिस्ट, आई एम देयर. मतलब व्हाट इज द रीजन कि जब आप लोग एफटीआई में थे आप लोग यू नो यू केम आउट लाइक देयर वाज सीरीज ऑफ सुपरस्टार्स व्हिच केम आउट, बट अभी क्या मॉड्यूल भी चेंज हुआ है, बिकॉज़ फॉर पास्ट सो मेनी इयर्स आई हैवंट हर्ड दैट. ऑफ कोर्स आई हैड फ्यू नेम्स बट देन तो भी इट द हु हैज प्रोड्यूस दैट मेनी नहीं आ पाया है ना, व्हेयर यू हैड जया बच्चन, चंपू सिन्हा, देन देखो आपके ये भी कह सकते हैं आप जैसे फिल्मों में भी देख लो, आप जैसे दिलीप कुमार से लेके प्राण का जिक्र किया, अशोक कुमार और देवानंद और धर्मेंद्र और राजेश खन्ना और जितेंद्र अमिताभ बच्चन या शत्रुघ्न सिन्हा, जितने लोग आप देखते हैं
या बाद में सलमान खान, शाहरुख खान जैसे गोविंद, अब वो बात अब नहीं दिख रही, लगता है वो मॉडल बनना बंद हो गया, वो मॉडल बनना बंद, उसी तरह से फिल्म इशूट के मामले में भी हर जगह डायरेक्शन डिल्यूशन एंड पोल्यूशन। तो फिल्म इशूट के बारे में कह सकते हैं कि बात है कि काफ़ी हम डाउन हिल जा रहे हैं, लेकिन हम इसको फिर से अच्छा कर सकते हैं। हम तो बहुत ज़बरदस्त लॉयलिस्ट हैं एफटीआई के, मैं तो कल ही होके आ रहा हूँ वहाँ से, उनसे मिल के आ रहा हूँ। I can, if I'm asked, I only speak to when I'm spoken to. So if I'm definitely, and if I'm... That will be the last question, I'm sorry. अच्छा ओके, कोई पानी तो पूछ ले। हाँ, सवाल ये है कि जिस तरह से आपने कहा कि चीन बीजेपी सत्ता में आई, लेकिन सत्ता में आए हुए लोग भी उन लोगों के आक्षेप लगने शुरू हो गए, महाराष्ट्र में मंत्रियों का आक्षेप लगना शुरू हो गया, नहीं अगर मेरी कोई जरूरत होगी, अगर मुझे बुलाएंगे तो क्यों नहीं जाऊँगा, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष है, अगर हमारी कोई जरूरत आवश्यकता है और अगर हमें बुलाते हैं तो हम क्यों नहीं मिलेंगे, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष है, जरूर अच्छी बात होगी। लेकिन हाँ, अभी तक मुझे इसकी कोई सूचना और जानकारी नहीं है, जैसे कई बार मुझे नहीं मिलती जानकारी, कई लोग हो सकता है मेरी पॉपुलरिटी से या मेरे अच्छे इमेज से मेरी पॉपुलरिटी में अपनी इनसिक्योरिटी ढूंढते हैं कई बार, उनको लगता है, लेकिन हाँ वो मामला नहीं, हम कई बार बिहार में दिल्ली में कई जगह ऐसा होता है। लेकिन आपने जो कहा, मैं अभी फ़िलहाल वही कह सकता हूँ जो कल मैंने सुभाष के झा को कहा था और जो आज आया है, कल आया था डीएनए में, कि अभी तो फिलहाल यही कह सकता है, ऐसा लगता है कि 13वें महीने में हमारी सरकार को कोई नज़र लग, ये नज़र लगने का ही परिणाम है कि अभी तक सब्सटैंशिएटेड तो कुछ नहीं है, लेकिन सब्सटैंशिएटेड नहीं होने के बावजूद वन आफ्टर द अदर कि आप साहब यहाँ तक आ रहे हैं कि अभी यहाँ तक आ चुके हैं, मध्य प्रदेश से लेके और अब शायद लोग देख रहे हैं छत्तीसगढ़ की ओर, नो तरह तरह की, अब ये सब यही कह, इसी 13वें महीने में हेमा जी का एक्सीडेंट भी हुआ, तो हमने मैं कई लोग कहते हैं कि लगता है 13वें महीने में नज़र लग गई है, लेकिन अब हम सब मिलकर जल्दी ये नज़र उतारेंगे। क्या ऐसा नहीं लगता है कि जैसे सरकार में जो भी लोग हैं उनकी कोई गलतियाँ हैं, जिस तरह से व्यापम का मामला था, पत्रकार बनता है और स्टेटमेंट के दौरान जिस तरह से बयान दिए जा रहे हैं, लगता है कि कुछ ज़्यादा ही, देखो अभी मैं बहुत कुछ बोल सकता हूँ, अभी व्यापम पे ले आए हो लास्ट में, अब चलते चलते आप जरा नारी हीरा जी का ख्याल करो, ये नाइस ऑफ यू, थैंक यू, I felt like I was at home with talking to my father, because my father exactly talks and teases my mother the same way. And I keep on teasing him about his birthday. I truly wish both of them decades and decades of togetherness, and make sure that you continue your love like this for your children. Have an example, so thank you, ladies and gentlemen. Thank you very much. Just the last thing, I believe I wanted to say this myself, because I've never had a chance. No sentence in the film industry or no dialogue in the film industry has ever been complete without the short James Gunn saying, Hamosh. Hamosh. Nice, sir. Yeah, Chani, that's just the style of yours. One more time. Please. Yeah. Ramosh. Hey, show the book. Hey, steal. Dada.
वो मेरे पास है।